कोरोना वायरस का जो जरासीम है बेसिकली मतलब नॉर्मली हम जो छींक आती है, ठीक है, ये बेसिकली 3 फीट के फासले पे, मतलब 3 फीट के फासले तक वो इफ़ेक्ट हो सकते हैं लोग, अदरवाइज़ नहीं, मतलब ज़्यादा नहीं। क्योंकि नॉर्मली हमारी रूटीन है कि मतलब हम मुआशरे में भी देखते हैं, नॉर्मली जो छींक आती है उसको कवर किस तरह करते हैं, हाथ से डायरेक्ट ऊपर हाथ रख लेते हैं। हाथ से होता क्या है, हम किसी से मिलते हैं, कोई चीज़ उठा के रखी, तो हमने क्या किया कि उन जरासीम्स को, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र कर दिया। जब हमें छींक आती है, ठीक है, हम अपने एल्बो का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, एल्बो का इस्तेमाल किया क्योंकि वो हमारे हाथों से दूर है, वो हमारे हाथों के साथ नहीं है, वो हमारे कपड़ों में आ रही है बेसिकली। अगर आपके पास टिशू अवेलेबल है तो आप टिशू का यूज़ कर लो, ठीक है, और टिशू को प्रॉपर आप यूज़ करके और उसको प्रॉपर डिस्कार्ड करो, टिशू को इधर उधर ना फेंको। फॉर एग्जांपल आप एल्बो से नहीं करना चाह रहे, या फॉर एग्जांपल आपके पास टिशू नहीं है, ठीक है, तो आप खुली फ़िज़ा में मतलब क्राउड से थोड़ा सा दूर होके, ठीक है, मतलब क्राउड से